जी, राम राम। मेरा नाम धर्मेंद्र राजपूत है। मैं नेचर हाइब्रिड सीड से आया हूँ। अच्छा। जो आपने हमारी पत्ता गोभी लगाई है। हाँ। आपका नाम, बच्चू सिंह, गांव, अगनपुरा। मोबाइल नंबर। 81 71 45 42 91। कितनी पैकेट डाली थी आपने ये पत्ता गोभी? ये 2 डाली मैंने। 2 डाली थी। और कैसी लगी हमारी पत्ता गोभी आपको? बढ़िया लगी है। बढ़िया, ठोस फल आ रहा है। हाँ, ठोस फल आ रहा है। अच्छा, ये देख ही सकते हो। हम्म, अच्छी लगी आपको? हाँ। और किसान भाइयों से क्या कहना चाहोगे? किसान भाइयों से, ज्यादा से ज्यादा लगाएं। हाँ, ज्यादा से ज्यादा लगाएं। अच्छा, बढ़िया है, फूल बढ़िया है। राम राम जी। राम राम।